अध्यक्ष महोदय भिवंडी शहर में आज जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है वो ट्रैफिक का है, है। और अध्यक्ष महोदय अभी, अभी आज सभागृह में इतनी चर्चा हुई भिवंडी के ट्रैफिक के बारे में अध्यक्ष महोदय भिवंडी का जो रिंग रोड है वो इस शहर के लिए सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट है मैं मंत्री महोदय का लक्ष्य चाहूंगा ये रिंग रोड जो है भिवंडी के लिए 2014 में जो है 201 करोड़ प्राधिकरण ने पारित किया मंत्री महोदय जी जो उत्तर यहाँ पे आया है मैं पांच साल से यह विषय लेता हूं पांच साल से यही उत्तर मिलता है 2014 में पारित हुआ 201 सौ कोटी मिला 2016 में तत्कालीन लोक प्रतिनिधि ने उसका विरोध किया और 2017 में ला, लास्ट मीटिंग हुई अध्यक्ष महोदय यह न्याय है क्या 2017 में लास्ट मीटिंग मेरे स्पेसिफिक प्रश्न ये है कि आज पिवंडी शहर बढ़ रहा है उसका लोक संख्या बढ़ रही है अभी दो तीन दिन पहले राजीव गांधी फ्लाईओवर पे एक हादसा हुआ दो नौजवान लोगों की जान गई अध्यक्ष महोदय मेरा पहला प्रश्न है कि जो आप एक्विजिशन कर रहे हो 65 परसेंट लैंड एक्वायर हो चुकी है तो क्यों नहीं आप इसको फेज वन और फेज टू करते हो दूसरा प्रश्न मेरा यह है कि अगर स्थानिक लोगों का विरोध है तो आपने जानने की कोशिश की क्या कि वो विरोध क्यों है आप उनको जो कॉम्पन्सेशन दे रहे हो आज मार्केट वैल्यू से कम है मेरा मंत्री महोदय जी आपसे निवेदन है कि जो लोग हैं हमारे गांव के लोग हैं बाजोड़ टिंगर यहाँ के उनको समृद्धि मार्ग के पैटर्न के ऊपर जो है कॉम्पन्सेशन दिया जाए अध्यक्ष महोदय क्या ये सरकार इमीडिएटली काम शुरू करने के लिए आप अपने दालना में मीटिंग लेंगे क्या और इसको फेज वन और फेज टू में डिवाइड करके कॉम्पनसेशन पॉलिसी एक्ट पार समृद्धि करेंगे क्या अध्यक्ष महोदय यहाँ पर इतना ये रिंग रोड उस शहर के लिए इतना इंपॉर्टेंट है लेकिन सन्मान्य मंत्री महोदय जी उसी रिंग रोड के ऊपर डीबी रोड के ऊपर एमएमआर ने बिल्डिंग परमिशन दी है क्या मंत्री महोदय इसकी इंक्वायरी करेंगे क्या अध्यक्ष महोदय अध्यक्ष महोदय मैं चाहता हूं कि मंत्री महोदय सरकारात्मक उत्तर दे क्योंकि ये रिंग रोड बनने से पुरे भिवंडी परिसर की ट्रॅफिक का जो निकलेगा मंत्री महोदय जी आपसे उम्मीद है कि आप सकारात्मक उत्तर देंगे अध्यक्ष महोदय सन्मान्य सदस्य रईश भाईनी भिवंडीच्या रिंगरोडच्या बाबतीतला जो प्रश्न मांडला ही वस्तुस्थिती खरी आहे की त्याच्यामध्ये काही जागेचं हे ऍक्विएशन झालेलं आहे काही जागेचं अॅक्विशन व्हायचं आहे आणि ज्या जागेचं अॅक्विशन व्हायचं आहे त्याला कडाडून विरोध तिथल्या स्थानिक लोकांचा आहे आणि या संदर्भामध्ये मला असं वाटतं की तत्कालीन मुख्यमंत्री विद्यमान उपमुख्यमंत्र्यांनी देखील द्वारे बैठक घेतलेली होती तुम्ही सुद्धा स्वतः एक बैठक घेतलेली आहे आणि तुम्ही बैठक घेतली त्याच्यानंतर महानगरपालिकेच्या काही अधिकाऱ्यांनी देखील बैठक घेतली तर मला असं वाटतं की बैठक घेऊन त्याच्यामध्ये काही निष्पन्न झालेलं नाही तिथं जाऊन अध्यक्ष मोदे हो त्या लोकांना कन्व्हिन्स करूनच पुढचा संपादनाचा विषय क्लिअर होईल परंतु सन्मान्य सदस्यांनी जो मुद्दा मांडला की जी जागा अॅक्वायर झालेली आहे तो पार्ट वन आणि एक्वायर झालेली नाही तो पार्ट टू असं करून काही कॉम्बिनेशन uh, करून काम सुरू करता येईल का अशा पद्धतीची तपासणी मी अधिकाऱ्यांना करण्याच्या सूचना देतो आणि त्याच्यामध्ये ते जर वायाव्हल होत असेल तर त्या देखील uh, गोष्टीचा नक्की विचार केला जाईल अकोरोबर कॉम्पन्सेशन मार्केट व्हॅल्यू से कम मिळ क्यू दो जमीन आप समृद्धी मार्ग भिवंगी परिसर मे जितने प्रोजेक्ट आहे कॉम्पन्सेशन अलग आहे और आज हमारे भादौर टिंगर ये इलाके के अंदर टी डी की वैल्यू तीन सौ रुपया स्क्वायर फीट है कॉम्पनसेशन के ऊपर क्यों कोई राजी होगा मेरा सबसे मूल प्रश्न क्या है क्या आप समृद्धि मार्ग के लाइन पर कॉम्पनसेशन दोगे क्या वो कॉम्पनसेशन दीजिए आज लोग आपको अपनी जमीन देने को तैयार है अध्यक्ष महोदय कॉम्पनसेशन पे क्लैरिटी होना चाहिए और अभी मेट्रो फाई का, का काम चालू होने वाला है ट्रैफिक और बढ़ने वाली है अध्यक्ष महोदय एक कॉन्क्रीट सोल्यूशन चाहिए आप निर्देश दीजिए कॉम्पन्सेशन पॉलिसी एट पार विथ समृद्धी और फेस वन फेज टू से काम कब चालू होगा वो मुझे बताइए और अपने दालना पर एक मीटिंग लीजिए अध्यक्ष महोदय समृद्धी महामार्गाच्या पद्धतीनं कॉम्पेन्सेशन द्यावं असं सरकारला करता येणार नाही कारण ना। त्या भागातला रेडी रेकनरचा रेट आणि त्याच्या पटीमध्ये आपण कॉम्पेन्सेशन देत असतो परंतु कॉम्पेन्सेशन हे शेतकऱ्यापर्यंत पोहोचलं पाहिजे त्यांना चांगला दर मिळाला पाहिजे याच्यासाठी शासन कटिबद्ध आहे आणि म्हणून सन्माननीय सदस्यांनी जी मागणी केलेली आहे की बैठकीचं आयोजन करावं त्या पद्धतीच्या बैठकीचं आयोजन केलं जाईल महोदय धन्यवाद